الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون آمنت بالله صدق الله العظيم لي خمسة أطفي بها حظ الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة وببركتي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وكريمنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم میرے بعد خطیب یورپ و ایشیا جو موریشش بھی الحمدللہ اپنی خطابت کے ڈنکے بجا کر کے ابھی ابھی موریشش سے تشریف لائے ہیں حضرت علامہ مفتی ارشاد صاحب قبلہ منظری بہت اچھا انتخاب کیا ہے مفتی صاحب نے کہ مفتی ارشاد صاحب قبلہ کو خطاب کے لیے آپ کے درمیان انشاءاللہ انہوں نے ابھی کچھ دیر میں پیش کریں گے آپ کے روبرو آئیں گے حضرات ابھی آپ نے دیکھا کہ مہاراشٹرا ممبئی کی سرزمین سے تعلق رکھتے ہیں حضرت علامہ مولانا ابرار صاحب قبلہ نوری وہ پڑھ رہے تھے آپ نے کیسا سنا ہے آپ خود جانتے ہیں ممبئی سے آنے والے کو آپ نے جیسا سننا چاہیے تھا ویسا نہیں سنا آپ کو دیکھنا چاہیے یہ مہمان باہر سے آئے ہیں ممبئی جانے کے لیے کتنا محنت کرنی پڑتی ہے کوئی آدمی آسانی سے نہیں آتا ہے یہ آئے آ کر کے چلے گئے لیکن آپ نے جیسا سننا چاہیے تھا ویسا نہیں سنا تو میں آپ سے گزارش کروں گا یہ دوسرے راؤنڈ میں آئیں گے تھوڑی لاج رکھ لینا کہ ممبئی سے آئے ہیں ان کی تھوڑی تھکن آپ کی اچھی سماعتوں کو دیکھ کے دور ہو جانی چاہیے حسن نوشائی صاحب بھی آئیں گے وہ تو آپ کو خود ہی بلوا لیں گے ذرا محبت سے ایک مرتبہ بول دیں سبحان اللہ اور مچل کے کہہ دیں یا رسول اللہ حضرت مفتی عظیم عبدالعظیم صاحب قبلہ منظری کی دستار بندی جامعہ رضویہ منظر اسلام درگاہ اعلی حضرت بریلی شریف پہ ہو چکی ہے لیکن اب نبی رہے اعلی حضرت حضرت علامہ مفتی ارسلان رضا صاحب قبلہ بریلی شریف سے تشریف لا رہے ہیں ان کے ہاتھوں سے پھر آپ ان کی دستار بندی کا وہ منظر اپنی آنکھوں سے سماعت فرمائیں گے اللہ تبارک و تعالی ان کو سلامت رکھے اور انہیں ان کے والدین کے لیے ان کے دوستوں کے لیے ان کے احباب کے لیے بستی والوں کے لیے سب کے لیے پروردگار عالم خیر کا ذریعہ بنائے یہاں استاد العلماء حضرت علامہ مفتی اسماعیل صاحب قبلہ جو پورے علاقے کو الحمدللہ سنبھالے ہوئے ہیں اللہ ان کا سایہ دراز فرمائے وہ تشریف فرمائے یقیناً ایک عظیم ہستی ہے یہ اللہ ان کا سایہ دراز فرمائے اپنے علم کے مطابق ان کا عمل مفتی عبدالعظیم صاحب قبلہ کو دیکھیں الحمدللہ ان کی بھی نمازیں پنجگانہ بجماعت اکثر ادا ہوتی ہے یہ بڑی بات ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نماز کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اے بھئیے یار ڈھاٹا کھول لو یار چہرہ دکھا دو ہاں ذرا محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ اعلی حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں بے نشانوں کا نشان مٹتا نہیں مٹتے مٹتے نام ہوئی جائے گا سائی لو دامن سخی کا تھام لو کچھ نہ کچھ انعام ہوئی جائے گا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں بہترین وہ ہے مفتی گل حسن صاحب قبلہ توجہ فرمائے کہ تم میں بہترین وہ شخص وہ ہے کہ جو قرآن سیکھتا ہے اور دوسروں کو سکھاتا ہے ان علماء کی زندگی قرآن سیکھنے میں گزرتی ہے پہلے قرآن سیکھتے ہیں پھر قرآن سکھاتے سکھاتے ان کی زندگی پوری صرف ہو جاتی ہے گزر جاتی ہے اللہ اکبر کبیرہ حضرات توجہ فرمائے علم دین کا طلب کرنا بھی آپ نے حضرت مفتی قاسم صاحب قبلہ منظری سے سنا کہ علم دین کا طلب کرنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے اس کو سیکھنا چاہیے اسے جاننا چاہیے کہ حرام کیا ہے حلال کیا ہے
जायज क्या है, नाजायज क्या है, नमाज को कैसे अदा करना चाहिए। अल्लाह अकबर कबीरा, कोई भी काम आदमी बगैर सीखे नहीं करता, पहले हजरात उसमें जो है वो मतलब क्या है महारत हासिल करता है, पहले उसमें जानकारी हासिल करता है, एक्सपीरियंस लेता है, तब जाकर के उसके पेरेंट्स उसको दुकान खुलवाते हैं, तब जाकर के उसके घर वाले उसको काम उसका स्टार्ट करवाते हैं। इसलिए कि अगर उसको हजरात गिरामी उसमें नॉलेज नहीं होगा, जानकारी नहीं होगी, पैसा बर्बाद हो जाएगा, पैसा तबाह हो जाएगा। आप जानते हैं पैसा कितनी मेहनत से कमाया जाता है, पैसा कितनी मेहनत से इकट्ठा किया जाता है। पैसे की कीमत अगर पूछनी है तो उस बाप से पूछो। अल्लाह अकबर जो दिन में भी परेशान रहता है और रात को भी मेहनत करता है, जो रिक्शा खींच करके अल्लाह अकबर पैसा इकट्ठा करता है, माँ तो घर के आंगन में बैठी रहती है, एक बाप है जो पैसे की खातिर विदेश गया, अल्लाह अकबर अपनी मेहनतों मशक्कत को निचोड़ के सैलरी पर सैलरी कमाता रहा, एक बाप है अल्लाह अकबर जो धूप में जलता रहा, एक बाप है अपनी हथेली पे जान रख कर के गाड़ी को ड्राइव करता रहा। अल्लाह अकबर कभी देखो जनोर है तो कभी अल्लाह अकबर बंगाल की खाड़ियों में है, कभी कश्मीर की वादियों में है। अल्लाह अकबर कबीर अपनी जान को हथेली पर रख करके वो पैसा इकट्ठा करता है, सुबह को निकलता है अल्लाह के भरोसे पे चला जाता है। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, तो पैसे की कदर आप उससे मालूम करो। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया अर्ज करना चाहता हूँ, आप अपने बच्चों को पहले काम सिखाते हो, उसके बाद काम डलवाते हो, उसके बाद उसका काम वो शुरू करवाते हो, इसलिए कि पैसा बर्बाद ना हो जाए, पैसा तबाह ना हो जाए। अल्लाह अकबर कबीरा, जो सबसे ज्यादा और सबसे बेहतरीन अमल नमाज है, रसूलुल्लाह को पसंद है, खुदा को पसंद है, उसको बगैर सीखे आदमी पढ़ने की कोशिश करता है। आका फरमाते हैं दुनिया में सबसे बेहतरीन काम ये है कि बाजमात नमाज पंजगाना अदा जो कर रहा है, ये सबसे अच्छा काम है। तेरी खेती से अच्छा है नमाज पंजगाना को बाजमात अदा करना। अल्लाह अकबर, तेरे काम काज से बेहतर है, तेरी दुकानदारी से बेहतर है, दुनिया के हर काम से बेहतर है। दुकान बनाने, मकान बनाने, शोरूम बनाने, फैक्ट्री चलाने, अल्लाह अकबर इसकी और उसकी मजदूरी करने से बेहतर सबसे अच्छा अमल मुस्तफा फरमा रहे हैं नमाज है। अल्लाह पाक उन बुजुर्गों को सलामत रखे, अल्लाह उन मोमिनों को सलामत रखे जिनकी नमाज पंजगाना भी अदा होती है। सर्दी की लंबी लंबी रातें हैं, हमने देखा है तहज्जुद आकर के अदा कर रहे हैं, कुरान खोल करके बैठ रहे हैं। उलमा फरमाते हैं ये ऐसा टाइम होता है, अल्लाह अकबर कबीरा, पढ़ने वाला कुरान पढ़ रहा है, पढ़ने वाला कुरान की तिलावत कर रहा है, अब उसकी तिलावत को अल्लाह के फरिश्ते सुन रहे हैं, अल्लाह के फरिश्ते उसके पास बैठे हैं और उसकी तिलावत कुरान को समात फरमा रहे हैं। अल्लाह जिससे मोहब्बत फरमाता है, अल्लाह जिससे पसंद फरमाता है, उसे पंजगाना नमाज के साथ साथ तहज्जुद पढ़ने की तौफीक अता फरमा दिया करता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सिर्फ 5 नमाजें फर्ज नहीं थी, तहज्जुद की नमाज भी मुस्तफा जाने रहमत पे फर्ज थी। अल्लाह अकबर कबीरा अर्ज करना चाहता हूँ, और लोगों एक चीज जो नमाज है ये कितनी अहम है, कितनी अफजल है, इसको बगैर सीखे अल्लाह अकबर, बगैर याद किए हम अदा कर लेते अदा करने की कोशिश करते हैं, बगैर सीखे हम पढ़ते चले जा रहे हैं कि अल्लाह ताला सब कबूल फरमा लेगा, अल्लाह ताला ऐसे ही कबूल फरमा लेगा। अल्लाह ने अक्ल भी तो दी है, अल्लाह ने दिमाग भी तो दिया है, अल्लाह ने अल्लाह अकबर मदरसे भी तो आपको मुहैया कराए हैं, आपके यहाँ मसाजिद भी तो है, आपके यहाँ मदारिस भी तो है, आपके यहाँ उलमा भी तो है। अगर आपको अलहमदुल शरीफ पढ़ना नहीं आती तो मुफ्ती अब्दुल अजीम साहब कबीला के पास आए, इनसे अलहमदुल शरीफ को याद करे, आपको अत्तहियात याद नहीं है, अत्तहियात याद करे, आपको सना नहीं आता है, आप सना याद करे, नमाज जनाजा नहीं आती है, नमाज जनाजा याद करे। अल्लाह अकबर कबीर अर्ज कर रहा था, जिसको हमने खेल समझ रखा है, जिसको हमने आसान समझ रखा है, आओ जरा माजी में चलते हैं। अल्लाह अकबर मदीने की सरजमीन है, एक रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक है, उनके कान में ये आवाज आई कि दमिश्क की सरजमीन पे हजरत अबू दरदा नबी पाक की हदीस बयान करते हैं, उन्होंने अपनी बीबी से इजाजत ली, अगर तेरी इजाजत हो तो मैं दमिश्क जाऊं। अपनी माँ से आकर के बोले, माँ हक माफ कर दे, दमिश्क जाऊं। बाप से बोले, अब्बा मुझे अपना हक माफ कर दो, दमिश्क जाऊं। बेटे दमिश्क किस लिए जाना चाहते हो? माँ ने कहा, बेटे लाल किस लिए जाना चाहते हो? बीबी ने कहा, सरताजे मन किस लिए जाना चाहते हो? कहा बीबी, कहा अम्मा, कहा अब्बा, कहा भाई, कहा बेटो, कहा बेटियों, मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनने दमिश्क जा
जाना चाहता हो। अजीजा ने मिल्लत इस्लामिया दमिश्क का सफर शुरू कर दिया, चलते चलते पैरों में छाले पड़ गए, चला नहीं जाता था, कोई सीख लग जाती थी, कोई लकड़ी जख्म लग जाती थी, कांप जाते थे, जिस्म पे कपकपी तारी हो जाती थी, अपने जख्म से गर्दो गुबार निकालते थे, रेत को निकालते थे, फिर आगे को सफर करते थे। वो चलते रहे, चलते चलते अल्लाह अकबर आखिरकार अपनी मंजिल को पहुंचे। दमिश्क में आपने दाखिला लिया, छोटे छोटे बच्चे खेल कूद में मशगूल थे, लहबो लईब में मशगूल थे, उन बच्चों को नबी के आशिक ने सलाम किया, अल्लाह अकबर बच्चों को सलाम किया। आज हमारा आलम यह है, हम बड़ों को सलाम नहीं करते, हम तो अपने बाप को सलाम नहीं करते, अपनी माँ को सलाम नहीं करते, अपने चचा को सलाम नहीं करते, अपने ताया को सलाम नहीं करते, लेकिन नबी के आशिक ने खेलते हुए बच्चों को सलाम किया और फिर बच्चों से दरियाफ्त किया कि दमिश्क की जामे मस्जिद किधर है। बच्चों ने कहा उधर है। अल्लाह अकबर, अब ये दमिश्क की जामा मस्जिद में पहुंचे। अल्लाह अकबर कबीरा, हजरत अबू दरदा ने जब इनको आते हुए देखा, इरशाद फरमाया, इनको इस्तकबाल करते हुए मेरे पास तक लाओ, इसलिए कि इनके वजूद से आके कोनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर मदीने की खुशबू आ रही है। ये नबी के शहर से आ रहे हैं, ये मदीना तजबा से आ रहे हैं। अल्लाह अकबर कबीरा, ये हजरत अबू दरदा के पास पहुंचे, जाकर के सलाम किया, कहा अबू दरदा मेरा नबी, मेरा अल्लाह जानता है, मेरे रसूल जानते हैं, मैं किसी और काम के लिए दमिश्क नहीं आया हूँ, मैं किसी और गर्ज से दमिश्क नहीं आया हूँ। कहा किस लिए आए हो? कहा मैंने सुना है तुम एक नबी पाक की हदीस याद है, अल्लाह अकबर तुम उसे सुनाते हो, तुम नबी पाक की हदीस बयान करते हो। मैं अपने आका की हदीस सुनने आया हूँ, मैं अपने आका की बात सुनने आया हूँ, मैं अपने आका का कौल सुनने आया हूँ। आज तो जगह जगह नबी की बात करने वाले मौजूद है, उलमा मौजूद है, इसलिए जलसों की अहमियत कम होती चली जा रही है। अल्लाह 2 रुपए अता फरमा दे, आदमी प्रोफेशनल बनता है। हमारा काम नहीं है जलसों में जाना, हमारा काम नहीं है सुभान अल्लाह बोलना, गरीबों का काम है सुभान अल्लाह बोलना। मजलिस में जाना गरीबों का काम है, मैं कहता हूँ गरीब का काम नहीं है, नबी के गुलाम का काम है सुभान अल्लाह बोलना, नबी के आशिकों का काम है महफिल मिलाद में आना। इरादे रोज बनते हैं मगर टूट जाते हैं, वही अजमेर जाते हैं जिन्हें ख्वाजा बुलाते हैं। जब तक खुदा का हुक्म नहीं होता पत्ता भी नहीं हिलता। अरे तू कौन होता है नबी की महफिल में ना आने वाला, तू कौन होता है यहाँ सुभान अल्लाह ना बोलने वाला? अपनी किस्मत पे रो, अपनी किस्मत पे मातम कर कि अल्लाह ने तुझे पसंद ही नहीं किया कि तू अल्लाह की तारीफ बयान करे। सुभान अल्लाह बोलना किसी मौलाना के बाप की तारीफ नहीं, खुदा पाक की तारीफ है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, अजमते मुस्तफा, उलमाए अहले सुन्नत, सुभान अल्लाह माशा। मैं तो बड़ा हूँ मौलाना, ये अच्छा नहीं लगता। अल्लाह अकबर कबीरा, इतनी देर महफिल मिलाद में बैठना पड़ता है, बहुत लंबा खींच देते हैं। मैं कहता हूँ बताओ तो सही, चलो मैंने तुम्हारा मान लिया, तुम्हारा उज्र मुझे कबूल है कि चलो गर्मियों में रात जो है लंबी नहीं होती, अब तो बड़ी बड़ी लंबी रातें होती हैं, 1 बजे भी आदमी सो जाए तो फजर में आसानी से उठ जाता है। लेकिन तू तो फजर में भी, अल्लाह अकबर सर्दियों की लंबी लंबी रातों में भी अगर तुम्हारे घर वालों से पूछा जाए बताओ बेटा तुम्हारे बाप किस वक्त उठते हैं, बेटा जवाब देता हमारे अब्बा 10 बजे उठते हैं, हमारे अब्बा 9 बजे उठते हैं। मुझे पता तो सही, अब इसमें उलमा की कमी है, जलसे की कमी है? कमी जलसे की नहीं, कमी तेरी है, तेरी रूह मुर्दा हो चुकी है, तेरे कल्ब में जान नहीं है। अल्लाह अकबर, नबी से सच्चा इश्क कर ले, जमाने वाले को बता दे कि जीने की तरफ देख ना मरने की तरफ देख, जब चोट लगे दिल पे मदीने की तरफ देख। और तू कौन होता है नमाज के पढ़ने के लिए नाने वाला? खुदा तुझे बुलाता ही नहीं है, खुदा बुलाए खेत से भाग के चला आएगा, मकान से भाग के चला आएगा, दुकान से चला आएगा, बैठक से उठ के चला आएगा। अपनी किस्मत पर रोया कर, खुदा तुझे चाहता ही नहीं है कि तू खुदा की इबादत करे, खुदा ने तुझे पसंद नहीं किया। अगर खुदा पसंद कर ले तू दौड़ के आएगा। बेशक बेशक हक है भाई, बहुत अच्छे इमाम साहब। खुदा चाहे तूने खुदा को नाराज किया है, तवज्जो है आपको? तवज्जो है, बात समझ में आ रही है? तो जोर से कह दो सुभान अल्लाह। थोड़ी सी दूर से आप भी कह दो सुभान अल्लाह।
और थोड़ी सी दूर से कह दो या रसूल अल्लाह अजीजा ने मिल्लत इस्लामिया हजरत अबू दरदा के पास पहुंचे, जाकर के कहा अबू दरदा मेरा खुदा जानता है, मेरे रसूल जानते हैं, मैं किसी और गर्ज के लिए दमिश्क नहीं आया हूं, मैंने यहां तक की लंबी मसाफत को तय किसी गर्ज के लिए दूसरी गर्ज के लिए नहीं किया, बल्कि मेरी एक गर्ज है, मेरा एक ही काम है। तुम नबी की हदीस बयान करते हो, नबी की हदीस सुनने आया हो, नबी की हदीस सुना दो। अल्लाह अकबर कबीरा, हजरत अबू दरदा ने नबी की हदीस बयान की। हजरत अबू दरदा बोले रसूल कायनात फरमाते हैं जो दीन सीख के लिए अल्लाह अकबर जो दीन हासिल करने के लिए अपने घर से चले, अपनी बस्ती से चले, अपने गांव से चले, अपने शहर से चले, अपने करिया से चले, अपनी आबादी से चले, अपने महल्ले से चले, जहां तक भी उसको पहुंचना है, जहां भी आलिम उसको मिलते हो, जहां भी नबी की हदीस सुनाने वाले मिलते हो, अगर जोया में हो फतेहपुर से जोया तक का सफर किया, अगर नबी की बात सुनाने वाला अमरोहा में है फतेहपुर से जाने वाला शख्स अमरोहा जाकर के नबी की हदीस सुन रहा है, मुरादाबाद में जाकर के नबी की बात सुन रहा है, अल्लाह अकबर कबीरा अपने घर से जहां तक भी सफर करेगा अल्लाह तबारक व तआला उसे दुनिया में जन्नत के रास्तों में से एक रास्ते पर चलाता है, और जो दीन सीखता है, जो दीन हासिल करता है, अल्लाह अकबर कबीरा मेरे नबी फरमाते हैं जो बिलों के अंदर चूंटियां होती है वो भी उसकी मगफिरत की दुआ करती है, जो समंदरों के अंदर पानियों के अंदर मछलियां होती है वो भी उसकी मगफिरत की दुआ करती है, आसमान वाले उसकी भलाई की दुआ करते हैं, अहले जमीन उनकी भलाई की दुआ करते हैं। तवज्जो फरमाइए, असी जाने मिल्लत इस्लामिया आके कोनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं उतलुबुल इल्म वलौ काना बिस्सीन, इल्मे दीन हासिल करो अगरचे तुम्हें मुल्क चीन जाना पड़े। अल्लाह अकबर कबीरा, इल्मे दीन क्या है? मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानो, आओ मैं तुम्हें बताऊं, एक बादशाह की बादशाह के बेटे की कहानी है। अल्लाह अकबर, बेटे का नाम है मामूर रशीद। उनके बेटे जब पढ़ने लिखने के लायक हुए, उन्होंने अपने बेटे से कहा बेटे पहले कुरान पढ़ो, बेटे पहले दीन हासिल करो, असली तालीम बाद में है, दुनिया भी तालीम बाद में है। जैसे कि आपने एक नाम सुना है औरंगजेब बादशाह का, औरंगजेब बादशाह, आलमगीर औरंगजेब बादशाह, ये कितने बड़े आशिक रसूल थे। अल्लाह अकबर कबीरा, उलमाए किराम की तवज्जो चाहूं, आज मैंने इनके हवाले से एक बात बड़ी दिल को छू गई, जो आप पढ़ते हैं या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शैअन लिल्लाह, ऐ शेख अब्दुल कादिर जिलानी अल्लाह की रजा के लिए हमारी मदद कीजिए। सरकार को औरंगजेब बादशाह आलमगीर ने अपनी तलवार पे सरकार गौसे आजम का नाम लिखवाया हुआ था, गौसे पाक का नाम औरंगजेब बादशाह की तलवार पे लिखा हुआ था, कंधा हुआ था। गौर फरमाए, औरंगजेब बादशाह किसी और मसलक से नहीं है। सुन्नियों अपनी किस्मत पे नाज करो, हम अहले सुन्नत में अल्लाह ने गौसे आजम को रखा है, अहले सुन्नत में गरीब नवाज को रखा है, अहले सुन्नत में साबिरे पाक को रखा है, अहले सुन्नत में औरंगजेब आलमगीर को रखा है। औरंगजेब आलमगीर इतने बड़े कादरी थे, इतने बड़े कादरी थे, इतने बड़े कादरी थे, आपकी तलवार पे भी गौसे पाक का नाम लिखा हुआ था। उसी तलवार से दुश्मना ने इस्लाम को धूल चटाई है औरंगजेब बादशाह ने। अल्लाह अकबर कबीरा, सरकार औरंगजेब बादशाह के बेटे जब हाफिज कुरान बने, इस्लाम क्यों आगे न बढ़ता, इस्लाम क्यों न फैलता? बादशाहों के घर में हाफिज पैदा हो रहे हैं, आज हाफिज उसके घर में बनेगा जो गरीब होगा, जो थर्ड क्लास का नागरिक होगा, जो गरीब होगा उसका बेटा जाएगा मदरसे में, जो अमीर होगा उसका बेटा जाएगा अल्लाह अकबर स्कूल में, उसका बेटा जाकर के अल्लाह अकबर असरी तालीम हासिल करेगा, इंग्लिश मीडियम में उसका एडमिशन होगा, गरीब का बच्चा जाएगा मदरसे में। अल्लाह अकबर कबीरा, हकारत की नजर से देखने वालों मदरसों को कान खोल करके सुन लो, मदरसों को हकारत की नजर से न देखो, मदरसे तो वो है जो तुम्हारी नमाज जनाजा और मगफिरत की दुआ करने के लिए तलबा पैदा नहीं अल्लाह अकबर उलमा पैदा करते हैं, और इनकी शान उस वक्त नजर आती है जब किसी का बेटा मुसल्ले पे जा करके अपने बाप की नमाज पढ़ाता है, रब की रहमत को जोश आता है। हमने मरने वाले के अमल ना देखे, इसके बच्चे के अमल देखे हैं, इसकी मगफिरत फरमा दी। बेशक नारे तकबीर,
नारे रिसालत मसलके आला हजरत अजमते मुस्तफा उलमाए अहले सुन्नत सुभान अल्लाह माशाल्लाह। औरंगजेब बादशाह के बेटे बन गए हाफिज कुरान। कल अल्लाह जाओ अपने दादा को कहो मुबारकबाद, दादाजी हाफिज कुरान बन गया। शाहजहां नाम है औरंगजेब बादशाह के वालिद माजिद का। कहा पोते मुझे खुशी नहीं है, अपने बाप से कह दे मुझे तो खुशी उस दिन होगी जिस दिन मेरा बेटा औरंगजेब हाफिज बनेगा। दादाजी इस क्यों इसका मतलब तो समझाए। बोले बेटा मतलब ये है कियामत के दिन हाफिज कुरान के माँ बाप के सर पे ताज बना जाएगा। मैं तो दादा हूँ, औरंगजेब के सर पे बनेगा ताज, खुशी उसे होगी। अल्लाह अकबर कबीरा। बेटे ने आकर के कह दिया दादाजी ये कह रहे हैं खुशी तो औरंगजेब को है, ताज तो कियामत के दिन औरंगजेब आलमगीर के बनेगा, हमारे कौन सा ताज सर पे बांधा जाएगा। इतना सुना औरंगजेब बादशाह पूरे हिंदुस्तान पे हुकूमत करते हैं, अखंड भारत पे हुकूमत है। आज तो बट चुका है ये भारत, कई हिस्सों में तकसीम हो चुका है ये मुल्क हिंदुस्तान। पाकिस्तान इसी से निकला, बांग्लादेश इसी से निकला, श्रीलंका इसी से निकला, अरे बोलो निकला के नहीं निकला, नेपाल भी इसी से निकला। अल्लाह अकबर कबीरा। पाकिस्तान इसी से निकला, उस वक्त तो सब एक था, अखंड भारत था। इतने बड़े मुल्क पे औरंगजेब हुकूमत करते थे। अल्लाह अकबर कबीरा। सोचो तो सही इस्लाम ने कैसे कैसे हीरे और मोती पैदा किए हैं। अजीजाने मिल्लते इस्लाम या औरंगजेब बादशाह ने कहा शाहजहां मेरे वालिद माजिद ये कहते हैं कि मैं हाफिज कुरान बनूं तो मेरे अब्बा को खुशी होगी। हजरत इल्म दीन हासिल करने के लिए उम्र की भी कोई कैद नहीं होती है। 50 साल के लिए भी मदरसे का दरवाजा खुला हुआ है, 20 साल के लिए भी मदरसे का दरवाजा खुला हुआ है, 70 साल 75 साल के बुजुर्ग के लिए भी मदरसे का दरवाजा खुला हुआ है। लेकिन उनके बारे में क्या कहा जाए जिन्होंने मदरसे के दरवाजे बंद कर दिए हैं, जिन्होंने मदरसे के दरवाजों पर ताले लगा दिए। मदरसे का दरवाजा खुलता ही नहीं, दरवाजा खुलता है तो नमाज जनाजा के लिए, दरवाजा खुलता है तीजे के लिए। अल्लाह अकबर। में आप किसी को मतलब क्या है, किसी को टारगेट नहीं कर रहा हूँ, ये यहाँ की बात नहीं है। अल्लाह अकबर कई की बात हो सकती है कि आज मदरसों के दरवाजे खुले हैं तो अल्लाह अकबर कबीरा मरने वालों के लिए खुले हैं। मदरसे के दरवाजे मरने वालों के लिए नहीं है, मदरसे के दरवाजे जिंदा लोगों के लिए खुलते हैं। मदरसा इंसान बनाता है। अल्लाह अकबर कबीरा। अगर खैर चाहो तो मदरसे में कुरान की तालीम, अल्लाह अकबर, छोटे छोटे बच्चों को मत कुरान की तालीम से आरास्ताओं से आरास्ताओं पे रास्ता करो, अपने बच्चों को कुरान सिखाओ। अल्लाह अकबर कबीरा। तवज्जो कीजिए, अर्ज करना चाहता हूँ। औरंगजेब बादशाह ने फौरन ही कुरान को खोला, याद करना शुरू कर दिया। यहाँ तक के एक महीना गुजरा, दो महीने गुजरे, तीन महीने गुजरे, चार महीने बीते, पांच महीने बीते, छह महीने गुजर गए। छह महीना जैसे ही गुजरे हैं सरकार औरंगजेब बादशाह पूरे हाफिज कुरान बन के अपने वालिद माजिद शाहजहां की बारगाह में आए, सलाम पेश किया, बाबा जी सलाम अस्सलाम वालेकुम, तुम्हें मैं मुबारकबाद देने आया हूँ। भारत के बादशाह है, पूरे भारत में हुकूमत करने वाला। अल्लाह अकबर कबीरा। अपने बाप शाहजहां से कह रहे हैं पूरे कुरान का हाफिज बन के आया हूं। हिम्मत क्यों हारते हो कि मौलाना हमारी ज़बान नहीं पलटती है? हिम्मत क्यों हारते हो? उम्र बहुत हो गई है, हमसे पढ़ने नहीं आएगा, हम याद नहीं कर पाएंगे। हिम्मत करना तुम्हारा काम है, याद कराना परवरदिगार का काम है। तू हिम्मत तो कर, 50 साल को ना देख, 75 साल को ना देख, अल्लाह मदद करेगा तो 75 साल ही में नमाज याद हो जाएगी। वाह वाह, बेशक हक है। सुभान अल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छे भाई माशाल्लाह। जरा मोहब्बत से कह दे सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा खिताब हजरत अल्लामा मुफ्ती कासिम साहब क़िबला मंदरी ने आपके सामने पेश किया कि नहीं किया, बोलिए। जहेज के हवाले से पेश किया। अल्लाह अकबर, जरूरत है। मैं ऐसे ऐसे लोगों को इन्होंने नारे तकदीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, हजरत अल्लामा मुफ्ती इरशाद मंजरी, हजरत अल्लामा मुफ्ती इरशाद मंजरी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मुफ्ती साहिब क़िबला तशरीफ ला चुके हैं। हजरत खतीब अहले सुन्नत नाशिरे मसलके आला हजरत जो मोरिशस भी अल्हम्दुलिल्लाह अपनी खिताबत के डंके बजा करके आए, ये मुफ्ती अब्दुल अजीम साहब क़िबला मंजरी की काविशें हैं कि इन्होंने फोन किया और ये फौरन लब्बैक कहते हुए हाजिर आ गए। इंशाअल्लाह भी आप हजरत का नायाब खिताब समाप्त फरमाएंगे, इंशाअल्लाह तबीयत बाग बाग हो जाएगी। और थोड़ी देर आपकी खिदमत कर लो, इजाजत है? बोल दीजिए मेरे भाई, सुभान अल्लाह बोल दीजिए। अल्लाह आप सबको सलामत रखे। हजरात गिरामी, तो
सरकार औरंगजेब बादशाह पहुंचे और कहा मुबारक हो, मैं कुरान का हाफिज बन के आया हूँ। अब आपके सर पे क़यामत के दिन एक ताज अल्लाह ताला पहनाएगा। यार हिम्मत तो करो, हिम्मत करना तुम्हारा काम है, फिर नमाज याद करना अल्लाह पर अल्लाह सुबहानहू का काम है। बोलो है कि नहीं है? हिम्मत करो। आला हजरत अजीमुल बरकत के बारे में तो यहाँ तक आता है कि औरंगजेब बादशाह ने तो 6 महीने में कुरान याद किया, आपने तो 1 महीने में कुरान याद कर लिया। इसलिए कहा जाता है जो 3 साल में कुरान का हाफिज बनता है उसे हजरत कहा जाता है, और जो 1 महीने में कुरान हाफिज बनता है उसे आला हजरत कहते हैं। हाँ, आला हजरत की लोग चिढ़ते हैं, बोले आला हजरत का इतना जिक्र क्यों करते हो? आला हजरत ने कारनामे ऐसे किए हैं, 1 महीने में कुरान का हिफ्ज करना अल्लाह अकबर, किसी ये कोई मामूली बात है? ये तो वही कर सकता है जिस पे खुदा का करम हो। बोलिए जरा मचल के कहिए सुभान अल्लाह, और तड़प के कह दीजिए या रसूल अल्लाह। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया जरूरत इस बात की है कि उलमा से सच्ची पक्की मोहब्बत करें, ये आपके दुनिया में भी काम आएंगे, आखिरत में भी काम आएंगे। देखो खलीफा हारून रशीद की बात चल रही थी, उनके बेटे मामून रशीद, इनकी बीबी का नाम आपको याद है? जुबैदा। जोर से बोलो, बीबी जुबैदा इनकी बीबी का नाम है। बड़ी मोहब्बत थी मियाँ बीबी में, शैतान को ये हजम नहीं हुई। शैतान को मतलब क्या, बड़ा गुस्सा आया, बोले यार इतना इनमें मोहब्बत क्यों है मियाँ बीबी में? उसने झगड़ा कराने की कोशिश की, एक मरतबा कामयाब हो गया। खलीफा हारून रशीद और बीबी जुबैदा के दरमियान एक बहस व मुबाहिसा हुआ, और बीबी जुबैदा ने, ये औरतें जो ना नाकिसुल अक्ल होती हैं, इन्हें अक्ल कम होती है, कितने एहसानात इन पर कर लो, कितनी इनकी सेवा कर लो, सेवा कर रहे हैं आजकल कुछ लोग, अल्लाह अकबर कबीरा कितनी मदद कर लो। अब कहो के मुरीद हो जाओ तो कुछ लोग तो मुरीद के माने ही नहीं समझ रहे, बोले हम क्यों, हम तो अपनी बीबी के मुरीद हैं, इसे पता ही नहीं लो मुरीद किसका हुआ जाता है। अल्लाह अकबर कबीरा, मुरीद बीबी का नहीं होते हैं, मुरीद होते हैं किसी आलिम रब्बानी के। बोलो सुभान अल्लाह। हाँ जरा मचल के कह दो या रसूल अल्लाह, अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, तो कुछ लोग ये अक्सर औरतें जो हैं ये नाकिस मतलब के अक्ल इनमें कम होती है, और ये जो इस तरीके से कर देती हैं, कितनी मेहनत कर लो, और ये अपना रंग जो है छोड़ी देती हैं, असर दिखाई देती हैं। लेकिन इस्लाम की मुकद्दस बेटियों, अपने शोहर की दिल से खिदमत करो, इनकी इतात व फरमा बरदारी करो। इतात व फरमा बरदारी के साथ जब तुम दुनिया से जाओगी, जन्नत के दरवाजे 8 हैं, 8ों दरवाजे तुम्हारे लिए खुल जाएंगे। रब की रहमत कहेगी जिस दरवाजे से जन्नत में जाना चाहती है उससे जन्नत में दाखिल हो जा, इसलिए कि तूने अपने खाविंद को राजी किया है। जरा मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह। हजरात गिरामी तवज्जो कीजिए, बीबी जुबैदा और खलीफा हारून रशीद के दरमियान जब बहस छिड़ी तो बीबी जुबैदा ने उनको जहन्नमी कह दिया। क्या कहा? हट जाओ जहन्नमी। अल्लाह, इतना बड़ा जुमला देखो, ये औरतों की मतलब क्या कम अकली होती है कि इतने मोहब्बत करने वाला शोहर, इतने एहसानात करने वाला शोहर, एक खलीफा खलीफा वक्त होता हुआ बीबी बोली हट जा जहन्नमी, दूर हो जा जहन्नमी। तो खलीफा हारून रशीद भी कोई आम नहीं थे, उन्होंने भी तैश में कह दिया, अगर मैं जहन्नमी हूं तो तुझे तलाक, अगर मैं जहन्नमी हूं तो तुझे तलाक। अल्लाह अकबर कबीरा। अब जुबैदा रोने लगी, जुबैदा जो सटपटा गई, ये क्या हो गया? अल्लाह अकबर कबीरा, मैंने गुस्से में इनको जहन्नमी कह दिया और इन्होंने भी इतना बड़ा जुमला बोल दिया कि अगर मैं जहन्नमी हूं तो तुझे तलाक। अल्लाह अकबर कबीरा। अब कौन बताए खलीफा हारून रशीद जहन्नमी है ये जन्नती? बीबी जुबैदा बहुत परेशान है। अल्लाह अकबर, तमाम उलमा को बुलाया गया, तमाम उलमा तशरीफ ले आए। खलीफा हारून रशीद ने कहा ये बताओ मैं जहन्नमी हूं या जन्नती हूं? अल्लाह अकबर कबीरा, इसलिए कि मेरी बीबी ने मुझको जहन्नमी कहा, मैंने कह दिया मैं जहन्नमी हूं तो तुझे तलाक, बताओ तलाक वाकई हुई या नहीं हुई? उलमा ने कहा हुजूर तलाक तो वाकई हो गई, खलीफा तलाक तो हो गई तुम्हारी बीबी को, इसलिए कि ये तो अल्लाह को मालूम है आप जन्नती हैं या जहन्नमी। हजरत गिरामी, जब सब ने कह दिया तलाक वाकई हो गई, वहीं पे एक बच्चा बैठा हुआ था, एक तालिबे इल्म बैठा हुआ था, तालिबे इल्म स्टेज के करीब आया, मिंबर के करीब आया, वो नमाज़ ने दे दिया, तू कौन सा जवाब देगा? वो बच्चा बोला कि खलीफा की बीबी को, अल्लाह अकबर, मुझे खलीफा से बात कर लेने दिया जाए। खलीफा को करीब किया गया, बच्चे के बच्चा खलीफा के करीब गया, बच्चा बोला खलीफा हारून रशीद मुझे एक बात बताओ, मैं तुम्हारे सवाल का जवाब दूंगा, मैं बताऊंगा तलाक हुई है या नहीं हुई है। बच्चे ने कहा ये बताओ कभी अल्लाह अकबर कबीरा, तुम्हें गुनाह पे कुदरत मिल गई हो? गुनाह पे कुदरत मिलने के बाद भी आपने अल्लाह के खौफ की वजह से गुना
दुनिया को तर्क कर दिया हो। अगर आपने अपनी लाइफ में ऐसा किया है तो मुझे बताइए, अपने अब तक के जीवन में ऐसा किया हो तो मुझे बताइए, अब तक की अपनी जिंदगी में आपने ऐसा किया हो तो मुझे बताइए। खलीफा रोने लगा, रोकर के कहने लगा, कई मर्तबा जिंदगी में ऐसे मौके आए कि मैं गुनाह कर सकता था लेकिन अल्लाह के खौफ की वजह से मैंने गुनाह का इरादा तर्क कर दिया, गुनाह छोड़ दिया। इतना सुना वो बच्चा मचल के बोला, बच्चा तड़प के बोला, मैं इन उलमा की मौजूदगी में फतवा देता हूँ बीबी जुबैदा को तलाक नहीं हुई है। इतना सुना उलमा ने कहा, वो बच्चे तेरे पास दलील क्या है, तूने किस दलील की बलबूते पे ये जवाब दिया है, फतवा दिया है कि खलीफा की बीबी को तलाक नहीं हुई, जुबैदा को तलाक नहीं हुई। तो बच्चा बोला, मैंने जो दलील पेश की है, मैं जिस दलील के बलबूते पे, जिसके बलबूते पे ये फतवा दे रहा हूँ तलाक नहीं हुई, मैं कुरान मुकद्दस से दलील पेश कर रहा हूँ, मैं कुरान से दलील अखज कर रहा हूँ, मैं कुरान से दलील पकड़ रहा हूँ, कौन से पारे से किस आयत को तूने दलील बनाया है। तो बच्चा कहने लगा, खोलो कुरान, उठाओ 30वां सिपारा, अल्लाह इरशाद फरमाता है, वअम्मा मन खाफा मकामा रब्बी वनह नफ्सा अनिल हवा फइनल जन्नत हियल मावा। जो अल्लाह से डर के गुनाह छोड़ देते हैं अल्लाह उन्हें जन्नती बनाता है, वह जन्नती है, जहन्नमी नहीं है। फतवा मेरा नहीं, फतवा कुरान का है। ये बच्चा कोई आम बच्चा नहीं था, चार इमाम है फिक के, उन चार इमामों में एक इमाम आजम है, एक इमाम मालिक है, एक इमाम अहमद इब्ने हम्बल है, और एक इमाम हजरत इमाम शाफई है। ये हजरत इमाम शाफई थे। अल्लाह अकबर, जो जवाब दे रहे थे कुरान से कि तलाक नहीं हुई, तमाम उलमा ने हाथ चूम लिए, पेशानी को चूम लिया, और सब ने एक जबान होकर के कहा, जब बचपन का ये आलम है तो आगे चल के इल्म का आलम क्या होगा। हजरात, ये उलमा हैं जो हमारे आपके पेचीदा मसाइल को सुलझाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इनकी इज्जत एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए। मौला अली फरमाते हैं, रजीना किस्मत जब्बारी फीना लना इल्मुन वलिल जुहाली मालुन। हम अल्लाह की तकसीम से राजी हैं कि अल्लाह ने हमें इल्म दिया और अनपढ़ों को अल्लाह अकबर दौलत से नवाजा। अल्लाह ताला ने हमें इल्म से नवाजा और अनपढ़ लोगों को क्या है, अल्लाह ने दौलत से नवाजा। ये मौला अली इल्म पे फख्र फरमा रहे हैं। हजराते गिरामी, तो सबसे बड़ा फख्र क्या है, इल्मे दीन पे है। आज मल्लू भाई आपको फख्र होना चाहिए और आपको आगे बैठना चाहिए, इतनी पीछे बैठे हैं, आगे आ जाइए, मैदान महशर में आपके सर पे ताज बांधा जाएगा। आज आपके बेटे के बंधेगा, कल आपके बंधेगा, आगे आ जाइए, आ जाइए, आ जाइए, उठ के आ जाइए। जरा मोहब्बत से कह दीजिए सुभान अल्लाह, और मचल के बोलिए या रसूल अल्लाह, अजीजाने मिल्लत इस्लामिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मुकद्दस के अंदर इरशाद फरमाया, उल हल यस्तविल लदीना यालमून वल लदीना ला यालमून। ए हबीब, कह दीजिए क्या इल्म वाले और बे इल्म बराबर हो सकते हैं? बिल्कुल नहीं हो सकते, तबायुन की निस्बत है। आसमान जमीन नहीं हो सकता और जमीन आसमान नहीं हो सकती। बोलो, जमीन आसमान हो सकती है? ऐसा बिल्कुल मेरे सीधे ही बैठे हैं, कुछ जानते ही ना। अरे बोल दो यार, थोड़ा तो थोड़ी पीछे से बोल दो मुखिया, मुझसे ही बोलवाओगे। हाँ, अल्लाह अकबर कबीरा, जैसे जमीन आसमान नहीं हो सकती और आसमान जमीन नहीं हो सकता, इसी तरह एक बेपढ़ा पढ़े लिखे के बराबर बोलो नहीं हो सकता। ये कुरान मुकद्दस ऐलान कर रहा है। हजरात, गुनाह आलिम से हो सकता है, देखें गुनाह आलिम से भी हो सकता है, लेकिन आप कहें कि यार ये गुनाह कर रहे हैं, हम भी गुनाह कर रहे हैं, तो बराबर कैसे नहीं हो सकते? याद रखें, गुनाह इनसे भी हो सकता है, लेकिन ये कुफ्र नहीं बकते हैं। जो आम आदमी बातों बातों में ऐसी बात कह जाता, उसे पता ही नहीं है वो कुफ्र कह गया। आका ने फरमाया, एक जमाना ऐसा आएगा, आदमी सुबह को मुसलमान होगा, शाम होते होते काफिर हो जाएगा, और शाम को मुसलमान होगा, सुबह होते होते काफिर हो जाएगा। कुछ तो इतने मस्खरे हो गए,
उन्हें जोक बताना है, आदमियों को हंसाना है। अब हंसाने में कैसे ही आदमी बोले वो बात कहीं तक चली जाए, इस्लाम का मजाक बने या बात कहीं किसी की इहानत तोहीन हो जाए, इसी को कहते हैं आलिम। गुनाह कर लेता है लेकिन वो कुफ्र नहीं करता है। अल्लाह तबारक व तआला गुनाह तो माफ फरमा देगा लेकिन कुफ्र और शिर्क को माफ बोलो नहीं फरमाएगा। इसलिए ये आलिम जो तुमसे इम्तियाज रखते हैं, इनकी जो शान आला है वो इस माना करके है, ये नमाजें भी पढ़ते हैं, नमाजें आप भी पढ़ते हैं। गुनाह अल्लाह अकबर, हम जैसे हजरत गिरामी बेअमल लोगों से हो जाते हैं लेकिन हम कुफ्र नहीं बक पाते हैं, ये अल्लाह का करम होता है। लेकिन आम आदमी कुफ्र बोल देता है, इस वजह से कहा गया आलिम जाहिल के बराबर नहीं हो सकते और एक अनपढ़ आलिम के बराबर बोलिए नहीं हो सकते।